दोस्तों इतनी सारी गाड़ी में से तो मैं पहचान ही नहीं पाऊंगा कि कौन सी गाड़ी चोर चोरी करके लेके जा रहा है, लेकिन चलो देखते हैं कि हम पहचान पाते हैं कि नहीं। मुझे तो लग रहा है यही गाड़ी चोर चोरी करके लेके जा रहा है, लेकिन उसे देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी परीक्षा में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, लेकिन तुम्हें मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे दोस्तों को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे, कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। और यह तो सच में यही गाड़ी थी।